वाला जा रहा है, देखो दबा के, तो डीजल वाला कैसे नहीं जाएगा बता। देखो इलेक्ट्रिक वाला चला गया। ये देखो बाइक का कितना हालत है, हैं? अरे जिप्सी तो खराब हो जाएगा, जिप्सी क्यों निकाला? ये बहन जो ऐसे ही गांडू जैसा जिप्सी है हमारा, अपना ही है क्या? हाँ? रे बाप रे बाप, पूरा बाण हो गया इधर।